and WPS, PQR, WPQR, that things we will see today. Before going to start our topic, we should know the qualification. What is the qualifications or welding standards or course? So the qualification is a process which evaluates a welder's capability to create a weld. क्वालिफिकेशन मतलब दूसरा और कुछ नहीं कि वेल्डर जो वेल्डिंग कर रहा है उसको इवेल्युएट करना और वो अच्छा वेल्ड दे रहा है इसको चेक करना. ये सारी चीजों का हम जनरली बोलते हैं क्वालिफिकेशन. एंड वाट एवर द वेल्डर डू द और परफॉर्म द वेल्ड्स और प्रोड्यूस द वेल्ड्स इट शुड बी इन अ एक्सेप्टेबल इन क्राइटेरिया और industry standards. So that is called as a standards. So in a qualification is nothing but the welder's evaluation shortcut. Thoda dekhega to ye hame dekhna hai. Abhi hum log bahut jagah pe baat karte samay bolte hai ki ye standards hai kya, aur standards hai to kya standards hai, ya kis standard ki wajah se hum ye sab bana rahe, which standards we are calling to make these things, which standards we are calling to the to make the joints, to make a production. Always this type of sentence we are listen everywhere. Agar wo standards hai to wo standard ke kuch course hai. To standards and course yahi hame aaj dekhne hain. Generally hame ek to standards bahut acche se pata hai, jaise ki AWS American Welding Society. अभी ये अमेरिकन वेल्डिंग सोसाइटी स्टैंडर्ड्स अप्रूव्ड बाय द ANSI अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट्स. जो भी कोई AWS के कोर्स है, जो भी कोई AWS के स्टैंडर्ड्स है, उसे अप्रूव कौन करता है? ANSI मतलब अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड एक इंस्टीट्यूट है जो सारे AWS को कोर्स को पब्लिश करता है, सारे AWS के कोर्स को देखता है. सो ऑल दोस थिंग्स आर रिलेटेड टू द AWS. तो ऐसे हर कोई अलग अलग स्टैंडर्ड्स ऑल ओवर द वर्ल्ड वी आर फॉलोज इन इंडस्ट्रीज. आई विल जस्ट से टू यू द बिफोर गोइंग टू स्टार्ट आवर टॉपिक्स एंड पीपीटीज एंड पीडीएफ्स, शॉर्टली आई विल से टू यू एज अ विच स्टैंडर्ड जनरली इंडस्ट्रीज आर फॉलोइंग द ऑल ओवर द वर्ल्ड और एज पर दैट स्टैंडर्ड्स वी आर कंप्लीट द क्वालिफिकेशन वर्क्स नथिंग. अभी जैसे कि आपको पता है ASME अमेरिकन सोसाइटी ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग, AWS अमेरिकन वेल्डिंग सोसाइटी, API अमेरिकन पेट्रोलियम इंडस्ट्रीज या इंस्टीट्यूट्स, ऑस्ट्रेलियन स्टैंडर्ड्स AAS जिसे बोलते हैं, उसके बाद में ब्रिटिश स्टैंडर्ड्स BAS जिसे बोलते हैं, ISO इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन, DIN डचेस इंफॉर्मेशन नॉर्म्स, या NZS न्यूजीलैंड स्टैंडर्ड्स. So the number of standards are there because as per the welding industries, as per the welding standards, if we for the ASEAN countries, if we for the US countries, if we for the UK countries, so they are just follow for making any object, many fabricated items, they are following the standards. And as per that standard, they are going to make the this type of production, nothing but that. Okay, so these are the main standards. अभी हम थोड़ा सा standards को देखते हैं कि क्या होते हैं. Now we will see the introduction of welding qualifications. Abhi in qualification mein
a mandatory requirement from core standards and regulation. ऑलरेडी मैंने बोला कि कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी प्रोडक्शन इंडस्ट्री जब बनाने जाती है या बनाती है, तो वो टाइम में उसे मैंडेटरी रहता है कि विच स्टैंडर्ड्स यू आर फॉलोइंग टू मेक दिस प्रोडक्शंस. इफ यू आर मेकिंग द बॉयलर वेसल्स, इफ यू आर मेकिंग द ब्रैकेट्स, वट एवर यू आर फैब्रिकेटेड इन यूर वर्कशॉप, फर्स्टली द पॉइंट विल कम्स विच स्टैंडर्ड्स यू आर फॉलोइंग, विच स्टैंडर्ड्स यू टेक्स फॉर मेकिंग द प्रोडक्शंस. सो इट इज अ मैंडेटरी पार्ट ईच एंड एवरी इंडस्ट्रीज. Qualification test in accordance with the applicable codes. अभी suppose मुझे कोई production job बना लिया तो उसका test करना है, तो test करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हर एक के अपने codes रहेंगे, वो codes के हिसाब से मुझे उसका test करना पड़ेगा. आगे हम देखेंगे कि what type of standards we are just following and what type of test we just want to going to send the this coupon or this job for the testing, nothing but that. Acceptance criteria of the test result as per the course of construction. Now the acceptance criteria, what is the acceptance criteria? Acceptance criteria is nothing but the those welder will make the joint, and this joint is a totally without a defective, without any faults, or somewhere if the some discontinuity, so that can be acceptable or that cannot be acceptable, it will be decided as a standards or as a course. So these are the acceptance criteria. Qualification records and test results to be documented. Very important point is here, because the standards are nothing but the, if you are going to make a join, if you are following the standard guidelines, if you are following the rules for making the particular product, we just call as a standards. Standards is nothing but the documentary part. Our documentary parts is who is going to make the documentary parts? Number of experts. Now I can say in our welding fields, if AWS is a standard, so number of experts in that AWS, they are making the documentary, they are producing the guidelines for perfect prepare the joints. So these are things are nothing but the standard. So the qualification requires and test results to be documented, because these documents are very important. For which point? Everything is a main point is for the quality weld. अगर मैंने कोई जॉब बना लिया और वो जॉब सही से बना है नहीं बना है, ये सारी चीजें अगर मुझे किसी में रखनी है, तो आई विल प्रिपेयर द वन डॉक्यूमेंट एंड दैट डॉक्यूमेंट वी विल कॉल एज अ वेल्डिंग क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स, एंड एज पर द स्टैंडर्ड्स आई एम मेकिंग ऑल दिस डॉक्यूमेंट्स. दैट डॉक्यूमेंट्स वी विल सी नेक्स्ट. अ क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट्स फॉर द इक्विपमेंट्स टू बी मेड एज पर द एएसएमई बॉयलर वेसल्स कोड्स. American Society of Mechanical Engineering, ASME, is responsible for the to make the rules for making the boiler, vessels, and all the related to course, because it's an important part of the ASME. In welding, in ASME, Section 9 is very important, because the Section 9 is saying as a welding and brazing. In total ASME, for your knowledge purpose, I will say to you, in ASME, 11 sections are there, but we just follow the as per the welding point of view 4 or 5 sections. Section 2 is for the material. Section 5 is for the NDE. Section 9 is for the welding and brazing. So each and every point, each and every section, we will guide how to make the proper joint. So the here in our PDF, they just showing the Section 9. Applicable design the course. Section 8 also some points are there. There's a study first, second, and third. Each and every section will describe special standards, special rules, special guidelines, special documentary parts, and we just want to follow all those things. We will see the. I will show to you the Section 9 also. Welding qualification, WPQ. Number of times in industries, if they are making the drawing or if they are sending the drawing to for making the joints,
And as per the design, as per the drawing, the welder goes or welding engineer goes to the workshop and opens the document and start the production. The first paper they just when opens the welding procedure and qualification, what type of procedure, and then that procedure how to follow, what standards they are using there, that is the WPQ. It's a welding procedure and qualification. Welders or welding operations performance qualification. Welder operators and performance qualification is the WPQ. सपोज मैंने एक जॉब वेल्डर को बनाने को दे दिया, वेल्डर को बनाने के देने समय मैंने प्रोडक्ट बेस मटेरियल हैंडलिंग से लेके जॉब बनाने तक ईच एंड एवरी पॉइंट आई विल बी डॉक्यूमेंटेड. इफ डॉक्यूमेंटेड मीन्स व्हाट, दैट इज बी द वेल्डिंग ऑपरेटर्स इवैल्यूएशन, हाउ टू द परफॉर्म दैट वेल्डर एज द टाइम ऑफ वेल्डिंग, जॉब कैसा बना के दे रहा है. सो दिस थिंग्स आर देयर. Welding procedure qualification proves the quality and properties of weld joint prepared by a set of welding variables. Set of variables, number of variables are there. Just we will see all these points are very important. जब हम welding करते हैं तो ये सारे points को हमें देखना पड़ता है. और ये सारे points जो है ये कहाँ पे रखे हुए हैं? Documentary में, मतलब standards में रखे हुए. Welding process. हर एक जॉब बनाते समय हमें प्रोसेस लेनी पड़ती है. हर एक प्रोसेस को स्टैंडर्ड नंबर दिया गया है. सो दैट इज बी द वेल्डिंग प्रोसेस. बेस मटेरियल, जैसा मैंने बोला कि सेक्शन 2 में ये सेमी सेक्शन 2 और सेसस द बेस मटेरियल, व्हिच टाइप ऑफ द बेस मटेरियल इज अ फेरस नॉन फेरस अलॉयज, व्हाट आर द कंटेंट्स इन दैट मटेरियल. सो द बेस मटेरियल इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. वेल्डिंग कंज्यूमेबल्स, अभी वेल्डिंग कंज्यूमेबल्स हमें देखना है तो वेल्डिंग में कंज्यूमेबल्स के भी अलग AWS ने कोर्स बनाए हुए हैं कि कोर्स के हिसाब से अगर मुझे कंज्यूमेबल देखना है तो क्या मुझे फॉलो करना पड़ेगा, व्हिच टाइप ऑफ कंज्यूमर. AWS सेक्शन ये 5.1, AWS सेक्शन ये 5.18 इज द सेम टू द व्हाट टाइप ऑफ इलेक्ट्रोड्स, व्हाट टाइप ऑफ फिलामेंट मटेरियल आई वांट टू यूज देयर. सो दिस थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. सो दीज आर द वेल्डिंग कंज्यूमेबल्स. वेल्डिंग पैरामीटर्स एंड टेक्निक्स एज पर द पोजिशन. वेल्डिंग पैरामीटर्स एंड टेक्निक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एट द टाइम ऑफ theoretical parts when I teach to you. So if कौन सा भी जॉब बनाना, if I want to take an SMW job, electric arc welding का जॉब ले लिया, अगर मैंने 10 mm का प्लेट ले लिया, इलेक्ट्रॉड ले लिया, सो द प्लेट थिकनेस एंड इलेक्ट्रॉड इज ऑल्सो गाइड टू अस हाउ मच द करंट वी वॉन्ट टू सेट ऑन द मशीन. 110 रखना है, 100 रखना है, 90 amps रखना है, किस टाइप का joints है. So these are the positions, polarity, preheat, interpass temperature, back gouging. अभी बैक गाउजिंग एक छोटा सा पॉइंट आया, बिकॉज इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर द स्टैंडर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू. जब हम ग्रु ज्वाइन करते हैं तो पेनिट्रेशन अगर नहीं आया हो तो बैक चिप लेते, पीछे से 2 mm, 3 mm तक हम ग्रु कर लेते और एक रन पीछे अप्लाई करते, दैट इज कॉल्ड एज अ बैक गाउजिंग एंड बैक चिपिंग. समटाइम्स इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. सो द पॉइंट्स आर देयर. सो ऑल दोस थिंग्स आर इन द WPQS. द क्वालिफिकेशन लिमिटेड टू द एसेंशियल वेरिएबल्स ऑफ द स्पेसिफिक प्रोसेस. Ascertain the skill of a welder or a welding operator to produce the defect-free sound weld. मैंने पहले ही बताया कि defect-free, अगर defect नहीं रहे तो जॉब अगर आप ऐसा भी खुद भी टेस्ट कर सकते हैं sound weld. If weld sound is everywhere is the same, so randomly I can say to you job अच्छा बना हुआ है because nothing is there. So these things are there, but I want to send the same job for the testing also. So makes a weld वेल कूपन यूजिंग एन अप्रूवल WPS ऑफ अ क्वालिफाइड प्रोसीजर. अभी यहाँ पे पॉइंट आया मेक्स अ वेल कूपन. व्हाट इज द कूपन? कूपन इज नथिंग बट द जिस वेल्डर का हम लोग टेस्ट लेने वाले हैं और वो टेस्ट जिस जॉब पे लेने वाला है वो जॉब को स्टैंडर्ड मेजरमेंट है उसका लंबाई एंड चौड़ाई एंड थिकनेस, लेंथ विड्थ एंड थिकनेस. दिस वो जॉब को बोलते हैं कूपन. ध्यान में रखो व्हाट वी विल कॉल एज अ कूपन. कूपन इज नथिंग बट द वेल्डर विल परफॉर्म हिज वेल्डिंग ऑन दैट पर्टिकुलर जॉब एज पर द स्टैंडर्ड लेंथ, एज पर द स्टैंडर्ड विड्थ एंड एज पर द स्टैंडर्ड थिकनेस एंड ही विल मेक द जॉब एंड दैट इज कॉल्ड एज अ कूपन अप्रूव्ड बाय द क्वालिफाइड प्रोसीजर्स. वेल कूपन अंडरगोज साउंडनेस टेस्ट. अंडरगोज साउंडनेस टेस्ट. Number of tests. Sometimes it's a defect. We will say as a destructive test. Sometimes we will say as a non-destructive test also.
where to send the coupon is depend on the application of job, where your job will be fit in industries, which industries have given to the order to making the particular this job. So application is very important, what type of test we want to conduct on that particular job. So that test we will say nothing but the capability or sustainability of the particular job to sustain the load. Okay, understand these things. So is the qualified welder shall be assigned by a unique welder number. Unique welder number is very important. Qualified welder QW, ye point aapko aayega, qualified welder or qualification of welder shall be assigned by a welder number. Welder number usko diya jayega ki ye QW402, QW401, QWW1. So this type of numbers they will give, and this is the uniformity will be found there. Welder qualification records are the documented. Very important. जो भी वेल्डर का मैं क्वालिफिकेशन ले रहा हूँ वो वेल्डर के सामने मैं टेस्ट लूंगा और उसका पेपर एक बनाऊंगा, और वो जो पेपर बनाएगा वो पेपर किसी स्टैंडर्ड के हिसाब से रहेगा, और वही पेपर आगे वेल्डिंग क्वालिटी और वेल्डर क्वालिटी और वेल्डर एश्योरेंस डिपार्टमेंट को जमा होगा, और इसे को हम बोलते हैं कि इविडेंस पॉइंट ऑफ व्यू ऑल द डॉक्यूमेंट्री इज रेडी एज पर द स्टैंडर्ड. सो द वेल्डर क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड्स आर द डॉक्यूमेंटेड. The performance qualification limited to the essential variables of the specific process. How to quality group but weld procedure? कैसे करते हैं वो हम थोड़ा सा देख लेंगे. ये सेमी सेक्शन 9, मैंने पहले भी बताया कि हमें सेक्शन 9 बहुत कुछ बताता है. सेक्शन 9 से ही हम चालू होते हैं कुछ भी जॉब का, वेल्डिंग और ब्रेजिंग का जॉब करना है और किस प्रकार से बनाना है, तो वी वॉन्ट टू फॉलो द अमेरिकन सोसाइटी ऑफ मैकेनिकल इंजीनियर्स. That is called as a ASME standards. So the welding data, essential, non-essential, and supplementary essential variables. इसमें सब दिया रहता पूरा डाटा. हम जब WPS का एक मैं फॉर्मेट आगे आपको दिखाने वाला हूँ उसमें सब पॉइंट्स आपको आएंगे कि these points are very important. Test requirement, किस प्रकार के test requirement है, कितना thickness का job है, इसके ऊपर load क्या है, उसका test requirement किस प्रकार का है, testing की procedure किस प्रकार की. अभी टेस्ट रिक्वायरमेंट और टेस्टिंग प्रोसीजर ये दोनों भी पॉइंट बताते हैं कि आप किस प्रकार से प्रोसीजर फॉलो करना है. ये सेम सेक्शन पार्ट सी विल से एज अ क्वालिफिकेशन ऑफ वेल्डिंग कंज्यूमेबल, प्रॉपर्टीज ऑफ कंज्यूमेबल्स. जो भी जॉब मैं लेने वाला हूँ उस जॉब का मुझे जो मटेरियल मैंने लिया हुआ है वो मटेरियल की कैटेगरी के हिसाब से मुझे सारी डिटेल्स वो बताते रहेगा. कंज्यूमेबल ऑल दोस थिंग्स. राइट अ वेल्डिंग प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन, WPS जिसे हम बोलते हैं वेल्डिंग प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन. WPS प्रोवाइड्स द डायरेक्शन फॉर अ स्पेसिफिक वेल्डिंग. WPS शैल इंक्लूड ऑल द एसेंशियल्स, सप्लीमेंट्री एसेंशियल्स एंड नॉन एसेंशियल्स एंड वेरिएबल. WPS इज नथिंग बट द वन टाइप ऑफ द पेपर. इन दैट पेपर द नंबर ऑफ पॉइंट्स, all the related points related to the welder's qualification. My job ka material lene se leke job ko join se leke job banane tak, job pura final hone tak sari documentary main jis paper mein bana ke rakhta hu, that paper we will just call as a WPS. Dhyan mein rakhna. Okay, WPS format available in ASME section 9 also. Aage hum format aapko bata denge kaisa rehta hai. Each WPS shall be assigned with a unique number. मैंने पहले ही बताया कितना WPS बन सकता है, नंबर है. जैसा जॉब बदलेगा तो आपका WPS बदलते रहेगा, तो ये हमें देखना होता है. With a unique number, हर एक को अपना नंबर दिया जाता है उस केस में. Prepare a test coupon as per the WPS. Coupon size 300 mm, 150 mm or as specified in a WPS. हम एक रैंडम फॉलो करते हैं कि जॉब की लंबाई 300 mm होनी चाहिए और जॉब की चौड़ाई 150 mm होना चाहिए. ये AWS का स्टैंडर्ड है, ध्यान में रखना. जब भी किसी जॉब का वेल्डर का आपको वेल्डिंग का टेस्ट लेना है, क्वालिफिकेशन लेना है, तो पक्का ध्यान में रखना जॉब की लंबाई 300 mm और जॉब की विड्थ जो रहेगी वो 150 mm रहनी चाहिए, और इसका ही दो प्लेट लेके कूपन बनाते हैं. थिकनेस व्हाट एवर इट मे बी, आगे हम देखेंगे कितना थिकनेस का जॉब है, फिर वो कितना तक चल सकता है, उसका टेस्टिंग लेगा तो वो कितने इस पे एलिजिबल हो सकता है, वगैरह वगैरह. दिस थिंग्स आर देयर.
So the specifications are there. All other details as per the written WPS. Complete the welding by the reasonable skill welders. All welding variables shall be used within the limit specified in WPS. All variables actually used shall be documented as annexer of the PQR also, procedure qualification record also. So this will be there. We will see as NDT of weld coupon is optional. X-ray, जब आपका एक्सरे लेना है नहीं लेना है ये ऑप्शनल है. अगर हमें किसी कंपनी ने जॉब बताते दिया कि सपोज आप ये जॉब बना लो और इसका इस टाइप से टेस्ट कंडक्ट करो, सो दैट टाइम आई विल सेंड द जॉब फॉर द एक्सरे और वॉट एवर द एनडीटी टेस्ट आर देयर. मार्क ट्रांसफर टेंसाइल और गाइडेड बेंड टेस्ट एज पर पार्ट क्वालिटी वेल्ड और क्वालिफाइड वेल्ड इज अ 461. एलिमिनेट द डिफेक्टिव वेल्ड पोजिशन इफ एनी व्हाइल मार्किंग द टेस्ट स्पेसिमेंस. प्रिजर्व द आरटी मतलब रेडियोग्राफिक टेस्ट रिपोर्ट एक्सरे फिल्म एज एन एनेक्सर टू द पीक्यूआर. एनेक्सर इन द पीक्यूआर मीन्स व्हाट, हमें वो एनेक्सर में दिया हुआ है कि पीक्यूआर को इसको आप इस तरीके से लेना है, इस तरीके से फॉलो करना है. बिकॉज ऑल द गाइडलाइंस आर देयर एज पर द एनेक्सर गाइडलाइंस वी आर गोइंग टू कंडक्ट द पीक्यूआर और वी आर जस्ट फॉलोइंग द दीज थिंग्स आर देयर फॉर कंडक्टिंग द WPS पेपर एंड पीक्यूआर पेपर. मैकेनिकल टेस्ट, अभी मैकेनिकल टेस्ट में आपको ट्रांसफर टेस्ट लेना है, रूट टेस्ट लेना है, लूज बेंड टेस्ट लेना है, फेस बेंड टेस्ट लेना है. सपोज अभी यहाँ पे दोनों उन्होंने थिंग्स दिया हुआ है कि अप टू 9 mm थिकनेस है तो मैं ये कर सकता हूँ. अगर 9 mm थिकनेस से ज्यादा है तो ट्रांसफर टेंसाइल टेस्ट मुझे लेनी पड़ेगी या साइड बेंड टेस्ट लेनी पड़ेगी. डिपेंड है, कम थिकनेस के जॉब पे ज्यादा थिकनेस के जॉब के तुलना में फर्क वहां पे हमें जरूर दिखाई देता है. सो the acceptance criteria for the test results is the tensile test. As per the tensile test, the minimum tensile strength of the material used. जो भी जॉब लेगा तो जॉब का टेंसाइल स्ट्रेंथ तो आएगा, हमें यूटीएस तो मिलेगा, यूटीएम तो हमें मिलेगा, तो वो कहाँ तक रहेगा, कितना रहेगा, मिनिमम कितना है, तो वहाँ हमें पॉइंट दिया रहेगा कि एक्सेप्टेंस पॉइंट इज दिस, यूर वेल्डिंग थिकनेस सॉरी वेल्डिंग स्ट्रेंथ इज सो सो, so it is in our parameters or is not parameter that I will see. Bend test ka bhi waisa hi hai, opening not more than the 3.2 mm in any direction or convex surface within the weld and HZ. Abhi bend test jab conduct ki jati hai jahan testing wale log rehte hai, to test conduct karte hai, to test conduct karne se pehle ki unhe job ko kitna bend karna hai, kitna root open karna hai, kitna face open karna hai, ye standard hota hai. Usse zyada open karke usko nahi rehta hai ki utna open karega utna part karega welding ka, fir they will applying to load, they will applying to pressure, they will applying to the blowing and then they will just check the welding joints and at the same time they will hit the machinery also. When the slowly you will blowing, slowly you will be applying the pressure, the sometimes what will happen, the joint will be just going to tearing and on certain point will comes there, total joint will be broken. So the these things will be comes here and each and every point will be noted. How to qualify a groove butt weld procedure, that is with the PQR procedure qualification record. PQR format available in section 9. Record all the relevant data in the format. Record all mechanical test results. Attach all the test reports and welding parameters used as an annexure to PQR. Assign the unique number to each PQR. WPS not shall be referred in a PQR. Now these points are very important. अभी सब लोग जैसे welder है, कुछ ITI के बच्चे है, कुछ CTI के बच्चे, इनको इतना इसका knowledge नहीं रहेगा. लेकिन ये सब काम कौन करता है? Certified welding inspector CWI. एक कोर्स है वेल्डिंग का जिसे हम बोलते हैं कि लेवल 2 का कोर्स कर लो. अभी लेवल 2 का कोर्स कर लो, वेल्डिंग इंस्पेक्टर का कोर्स कर लो, तो वो कोर्स क्या बताता है कि ये सारी चीजें, अभी ये चीजें हमें सीखने समय थोड़ी सी नई लग रही है बिकॉज कि हमने इसका पढ़ाई ज्यादा किया नहीं हुआ है. अगर इसकी हम पढ़ाई कर लेंगे तो नेक्स्ट लेक्चर में हमें पक्का लगेगा कि हमने ये कहीं ना कहीं सुना हुआ है, हमने कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज में देखा हुआ है. Actually, what happens in the ITIs and all those training institutes, generally they knows the very well the electrode, they knows the very well the processor, they knows the very well the machinery, but they somewhere outside, somewhere they are not joined to increase the knowledge. They are somewhere they are
some problems are there. How, where we will go to the for learning this type of things? If you go for the in a advanced training courses or certified welding instructor courses or AWS courses, all there this type of material, this type of training is available. If once we are कनेक्टेड दिस थिंग्स, अबे अगर हमें इसका नॉलेज आ जाता है, हम उसको कनेक्ट हो जाते हैं, तो हमें ये चीज कुछ नहीं लगेगी। आज मैं आपको सेक्शन 9 बता रहा हूँ, PQR बता रहा हूँ, WPS बता रहा हूँ, फिर मैं सम एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया बता रहा हूँ, एनेक्सर बता रहा हूँ। जब तक आप इसको थोड़ा सा देखेंगे नहीं, तब तक आपको पता नहीं चलेगा। बस टुडेज अवर लेक्चर इज अ थियोरेटिकल लेक्चर, बिकॉज यू शुड बी द नॉलेज व्हाट टाइप ऑफ इंडस्ट्रीज आर डूइंग फॉर द क्वालिटी मेक अ वेल्डिंग जॉइंट्स, एंड दिस डॉक्यूमेंट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दिस डॉक्यूमेंट्री इज नथिंग बट द वेल्डिंग क्वालिफिकेशन स्टैंडर्ड्स एंड कोर्स दे आर फॉलोइंग देयर। ओके, सो प्लीज, थोड़ा सा टॉपिक थोड़ा कठिन भी रहेगा, लेकिन समझ लीजिए, बहुत जरूरी है। क्वालिफाइड WPS, WPS रिमेन्स a procedure qualification coupon is awarded as per the WPS. जो भी कोई जॉब बनाएगा वो WPS के हिसाब से, WPS के स्टैंडर्ड गाइडलाइन के हिसाब से, WPS के रूल्स के हिसाब से, WPS इज अ ESME सेक्शन में हमें बताया कि सेक्शन 9 में दिया है, उसका स्टैंडर्ड दिया है, उस हिसाब से आप बनाओ, कूपन बनाओ। ऑल द मैकेनिकल टेस्ट ऑफ द कूपन आर कम्प्लीटेड, ये सब आपको करना पड़ेगा। ऑल द टेस्ट रिजल्ट आर विद इन द एक्सेप्टेबल लिमिट्स, मैं पहले ही बताया, आपका वेल्डिंग जॉइंट बन गया, अभी वेल्डिंग जॉइंट सही बना है या नहीं बना है वो टेस्टिंग करूंगा, और टेस्टिंग के बाद में वहां पे हमेशा लिखा रहता है कि एक्सेप्टेबल क्राइटेरिया इज दिस, आपका जॉब उसमें बना है या नहीं बना है। बहुत टाइम हम भी जब भी बीमार पड़ते हैं तो हम ब्लड टेस्ट करते हैं, तो ब्लड टेस्ट करने के बाद जब हमारे पास पेपर आ जाते हैं हमारे, तो उसके साइड में लिखा रहता है कि दिस इज द एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया, आपके पेसिस व्हाइट पेसिस जिसे हम बोलते हैं WR, या रेड पेसिस बढ़ गए, सो नंबर ऑफ इंक्रीजेस और नंबर ऑफ डिक्रीजेस, यू आर द वाइट रेड सेल्स, सो वी विल जस्ट सी द लैक्स एंड थाउजेंड्स ऑफ नंबर देयर, माय नंबर इज इन बिटवीन और नंबर इज बिलो और नंबर इज हाई, सो दैट इज द पॉइंट इज देयर, नथिंग बट द एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया। ओके, आई थिंक अंडरस्टैंड यू। द सपोर्टिंग PQR इज अ रेफर्ड इन द WPS, समटाइम्स सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्री इज रिक्वायर्ड, मैंने ये बना दिया लेकिन इसके लिए ये मुझे और देना था, तो मुझे एक हाथ कोई डॉक्यूमेंट्री ज्वाइन कर देता हूँ, सो दैट इज कॉल्ड एज अ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्री। अभी थिकनेस लिमिट्स फॉर द ग्रूव बट वेल्ड प्रोसीजर, यहाँ पे एक चार्ट दिया हुआ है जो एनेक्सर में स्टैंडर्ड है WPS के हिसाब से, ASME ने दिया हुआ। अभी लेस देन 1.6, 1.6 टू 10 mm, 10 mm टू 19 to 38, 38 mm and over, so the minimum thickness is there, maximum thickness वहाँ पे दिखा दे रहा है आपको। The range of thickness of the base material, BM means the base material for the qualified in a MM. अभी जब भी हम welder का qualification ले लेते हैं, suppose यहाँ पे 19 mm तक तक thickness हमने 316 तक का ले लिया हुआ है, 5 mm आपको बता रहा है, तो उसका maximum क्या रहेगा, वो welder 10 mm का job qualified हो गया। सपोज उसने 5 mm का जॉब अच्छा बना दिया थिकनेस का, इसका मतलब उसको 8 mm पे जरूरी नहीं है कि उसने टेस्ट मारना चाहिए, नो नीड, इट्स अ मैक्सिमम 2-3 वगैरह। तो 20 mm पे जॉब पे आपको वेल्डर का कूपन बना लेते हैं, वेल्डर पास हो जाता है तो वो 40 mm तक के लिए एलिजिबल है, वो आराम से 1.5 inch का जॉब थिकनेस का वेल्डिंग के लिए एलिजिबल हो गया। सो दीज आर द पैरामीटर्स आर देयर, ट्राई टू अंडरस्टैंड द टेबल फर्स्ट। ओके, तो ये टेबल हमें उसी तरीके से बताता है कि हमें किस तरीके से लिमिट उसको दिया है करके। अभी सम आर द, हाँ मैंने बताया था कि ग्रुप ऑफ वेरिएबल्स होता है, क्वालिफाइड वेल्डर्स 402 जॉइंट्स, 403, 404, 402 इज अ जॉइंट, 403 इज अ बेस मटेरियल, एंड 404 इज अ पिलर मेटल्स। अभी यहाँ पे कोई मैं क्वालिफाइड वेल्डर को स्टैंडर्ड्स नंबर दे दूँ तो वो नंबर्स उन्हें 402, 403, 405 और व्हाट एवर द नंबर्स विल कम्स, ईच एंड एवरी नंबर विल से अस, एवरी नंबर हैज अ स्टैंडर्ड्स, एवरी नंबर्स विल डिस्क्राइब दिस थिंग्स कि 402 मुझे बताया गया तो ये कहीं ना कहीं कौन सा जॉइंट है, ये टी जॉइंट है, लैप जॉइंट है, ग्रू जॉइंट है या फिलेट जॉइंट है, किस प्रकार का जॉइंट है,
या 403 ले लिया, बेस मटेरियल इज द फेरस मटेरियल, बेस मटेरियल इज अ नॉन फेरस मटेरियल, बेस मटेरियल व्हाट टाइप ऑफ बेस मटेरियल आई एम टेकन इट विल बी डिस्क्राइब इन द क्वालिफाइड वेल्डर्स इज द 403 एंड 404 विल बी डिस्क्राइब एज अ फिलर मटेरियल, व्हाट टाइप ऑफ फिलर मटेरियल आई ऑलरेडी टोल्ड टू यू द AWS सेक्शन, व्हाट सेक्शन 5.18 इज द कार्बन स्टील इलेक्ट्रोड फॉर द फेरस मटेरियल, carbon steel electrode for the gas cylinder metal arc welding electrodes. So these things will be described there. जब हम ये सेक्शन पढ़ते जाएंगे, सेक्शन की स्टडी करते जाएंगे, कोर्स हम पढ़ाई कर लेंगे, तो हमें ये चीजें बहुत आसान लगेगी. आज ये थोड़ी सी चीजें हमें कठिन लग रही है, क्यों? कि हम उसके साथ में ज्यादा जुड़े हुए नहीं है. सो ब्रीफ ऑफ द वेरिएबल्स आर देयर. अभी थोड़ा सा हम ज्वाइन में देख लेंगे, चेंज इन ब्रू डिजाइन, एडिशन और बैकिंग, एडिशन एंड डिलीटिंग उसे बोलते हैं. कुछ डाल सकते हैं, कुछ निकाल सकते हैं. तो वो हो गया. अभी जैसा बताया कि बेस मटेरियल, बेस मटेरियल में आपको दिया रहेगा थिकनेस लिमिट्स, कितना तक जा सकता है, कितना तक वो क्वालिफाइड हो सकता है, पी नंबर्स एंड एफ नंबर्स विल बी कंस. पी नंबर्स इज द पोटेंशियल नंबर फॉर द पेरेंट मटेरियल, एफ नंबर इज फॉर द फिलर मटेरियल नंबर्स. ये अक्षर वहां पे आएंगे, ये अक्षरों का अर्थ आपको समझना बहुत जरूरी है, बिकॉज ऑल दोस थिंग्स आर clear in the CWI, Certified Welding Inspector course also, as a level 2 course. Okay, so you just understand the small things in the welder procedure or welder qualification or some papers. अभी हमने 403 405 देखा. 405 क्या बता रहा है अभी, position. 406 क्या बता रहा है कि जॉब को प्रीट करना है या नहीं करना है. 407 प्रीएट करना है तो कितना करना है. 409 इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक, कितना करंट देना है, कितनी पोलैरिटी देनी है, कितना वोल्टेज देना है. 410 टेक्निक्स, व्हिच टाइप ऑफ टेक्निक्स आई वांट टू अप्लाई देयर. सो एज द मेथड्स ऑफ क्लीनिंग, मेथड्स ऑफ वेल्डिंग अप्लाइंग द टेक्निक्स, ऑल दोस थिंग्स 410 इज द क्वालिफाइड. द स्टैंडर्ड नंबर्स आर देयर इन अ क्वालिफिकेशन पार्ट. सो सम नंबर्स आर देयर, यू जस्ट सी द numbers, that is be the filler metals or what type of the filler metals are there, all those things are there, nothing but the some data. We will not go the main point there. What are the standards and there here वन प्रोसीजर क्वालिफिकेशन बताया, GMAW और FCAW. अभी अपने वेल्डिंग में प्रोसेस में हमें पता है GMAW, गैस मेटल आर्क वेल्डिंग और फ्लक्स कोर आर्क वेल्डिंग. अभी दोनों वेल्डिंग प्रोसेस सेम है, बट द फिलर मटेरियल इज डिफरेंट. वहां पे कार्बन स्टील की कॉपर कोटेड वायर यूज की है, यहाँ पे फ्लक्स कोटेड वायर यूज की है. ये फर्क है. तो ये फर्क में वेल्डिंग में थोड़ा बहुत वेरिएबल्स आ जाएंगे. तो वो वेरिएबल्स कहाँ पे आएंगे, क्या हमें पोजीशन करते समय कैसा रखना है, प्रीट करते समय जॉब कैसा रखना है, या गैस कौन सा यूज करना है. अभी यहाँ पे गैस यूज करते समय हमें बताया गया है कि चेंज इन अ ट्रेलिंग, चेंज इन अ शील्डिंग गैस, रेट ऑफ फ्लो ऑफ द गैस, जब फ्लोमीटर पे दिखा रहता है कि वो थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा. यस ऑफ कोर्स यू वांट टू चेंज द फ्लोमीटर पैरामीटर्स, बिकॉज व्हाई, इन GMAW प्रोसेस द कार्बन स्टील वायर इज देयर, प्लस फोर is a carbon steel wire, but the heavy flux coating is there. There only the shielding, here coating plus shielding. This is main difference between the GMAW wire and FCAW wire. I think you are understand. Okay. P number grouping, base metal for the qualification. मैंने पहले बताया base metal क्या है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, P numbers. अभी यहाँ पे P नंबर्स आपको दिया है, ग्रुपिंग किया गया है, P1 वगैरह, ग्रुप 1-3 या जो भी है 1-3 वगैरह. अभी यहाँ पे स्पेसिफिकेशन आपको कुछ दिए गए, ग्रेड्स कुछ दिए गए, कार्बन स्टील प्लेट आपको दी गई है वगैरह वगैरह. अभी किस टाइप का मटेरियल आपको दिया गया है, वो सारे नंबर्स हमें देने होंगे. एक ही टाइप का बेस मटेरियल नहीं हो सकता है, बेस मटेरियल में अलग अलग कैटेगरी हो सकते है. सो ऑल दिस कैटेगरी विल बी पी ग्रुप. हाँ, तो पी ग्रुप. कभी कभी प्रश्न आ जाता है, व्हाट इज द पी इंडिकेटिंग इन द AWS, इज द बेस मटेरियल कैटेगरी. ओके, बेस मटेरियल फॉर द क्वालिफिकेशन.
P numbers, they are just showing the P1, P2 and P3. All those things are there. Now we will see the another part. How to qualify a welder. Section 9 में हमें सब बताया हुआ है कि क्या क्या वेरिएबल्स है, क्या क्या लिमिट्स है, क्या क्या टेस्टिंग रिक्वायरमेंट्स है, ये सब उसमें हमें उन्होंने दिया हुआ है कि क्वालिफाई करना है वेल्डर को. और क्वालिफाई करते समय वेल्डर ने क्या क्या देखना है एज अ प्रोसेस वाइज. सो द वेल्डर शेल पजेस द एडोकेट स्किल इन परफॉर्मिंग द प्रोसेस. ही शेल हैव अ नेसेसरी नॉलेज इन ऑपरेशन ऑफ द मशीन प्रिकॉशन स्टोरेज एंड यूज ऑफ कंज्यूमेबल्स डिफेक्ट्स इन वेल्डिंग एंड देयर कॉजेस एंड रिमेडीज. Very good point they are showing here. He shall have the necessary knowledge in operation of machines. कोई भी welder बस मैंने welding कर दिया नहीं, उसको सारा पता होना चाहिए कि ये machine किस प्रकार का है, machine पे current कितना set करना है, electrode कौन सा, electrode का current कैसा set करना है, current किधर है, amperes किधर है, ये सारे points में जो weld बना रहा हूँ कैसा बनाना है, joint कैसा बनाना है, joint fitup कैसा है, joint setting कैसा है, all those things he knows very well. That is with the qualification of a welder. In the particular position in which he is to be tested or qualified. कौन सी पोजिशन में उसे क्वालिफाइड करना है, कौन सी पोजिशन में उसका टेस्ट लेना है, तो वो हमें वहां पे दिखाई देगा. हाउ टू क्वालिफाई अ वेल्डर, प्रिपरेशन ऑफ अ टेस्ट कूपन. टेस्ट कूपन कैसे हमें कूपन बताना है, अभी ये देखो 300x150x20 mm का उसने जॉब बताया एज पर द एप्लीकेबल ऑफ द WPS. अभी 20 mm की थिकनेस ले लिया, आप 10 mm की ले सकते हैं, 15 mm ले सकते हैं, 16 mm ले सकते हैं, 20 mm ले सकते हैं. अभी 20 mm थिकनेस का जॉब अगर किसी वेल्डर ने क्वालिफाई कर लिया, इसका मतलब वो 40 mm थिकनेस के लिए एलिजिबल हो गया, क्योंकि ये पीछे मैंने WPS में आपको एनेक्सर में बताया 2T इज ऑलरेडी क्वालिफाइड, मतलब उस जॉब से वो अच्छी तरह से क्वालिफाई हो जाता है. प्रोवाइड द रन इन एंड रन आउट कूपन एंड फिक्स द टेस्ट कूपन इन एनी वन ऑफ द पोजिशन टू बी क्वालिफाइड. अभी रन इन और रन आउट वेल्डिंग करते समय जो जॉब किया जाता है, शुरुआत करने के पहले जॉब खराब नहीं होना चाहिए, इसलिए प्लेट थोड़ी जाती है. जॉब खत्म होते समय एक छोटा सा प्लेट का टुकड़ा दे दो, वहाँ पे उसको वेल्डिंग खत्म करो. सो रन इन एंड रन आउट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आर देयर कि जॉब जब टेस्ट करेगा तो पूरा जॉब में 100% अगर मुझे जॉब चेक करना है तो वेल्डिंग उसकी अच्छी जानी चाहिए. तो ये सारी चीजें वहाँ पे WPS में हमें बताई हुई है. ओके, already we have discussed the machine test and visible examinations and all those things in the coupons are there. What type of test we want to conduct, that already we seen there. Guru well position thoda sa jo aapko bhi pata hai, 1g 2g 3g 4g 5g and 6g. 1g matlab flat position, 2g matlab horizontal, 3g matlab vertical, g ka matlab hai guru joint, guru well position upar diya hua hai, g matlab guru well. तो गुरुवेल है जो भी आप ज्वाइन करोगे, और उसके पोजीशन आपको दिया गया है कि किस प्रकार के पोजीशन से आपको जॉब करना है. अगर पाइप है तो उसमें 5G 6G लिया जाएगा, बाकी इसमें नॉट एप्लीकेबल ये नहीं जैसा आ रहा है. और पाइप एक्सिस किसी 1G 2G में भी हमें दिखाई देती है, 3G 4G में हम पाइप एक्सिस नहीं देखते हैं वगैरह, वो वहाँ पे आपको बता रहा है. अभी इंक्लेशन ऑफ एक्सिस एंगल में कितना थोड़ा सा जॉब टेढ़ा कर सकता हो, थोड़ा सा जॉब घुमा सकता हो, कितना इंक्लेशन डिग्री में बढ़ा सकता हो, कितना इंक्लेशन डिग्री में कम कर सकता हूँ, वो थोड़ा सा आपको यहाँ पे दिखाया गया है. ओके, नाउ दिस पॉइंट्स आर देयर. आई विल जस्ट शो टू यू अनदर डॉक्यूमेंट्री पार्ट ऑफ द सेक्शन 9. You just check it. Right, I will just show to you the SME session. All these things already we are covered. Now we just want to see the WPS papers is available here, that I will show to you.
Yeah. This is the format of the WPS paper. You just see this paper. Suggested a format for the welding procedure specification, matlab WPS. In this paper, what the paper just showing is the quality welder 200.9 section 9 ASME section, ASME boilers and vessels course. Already we are told, we are discussing the section 9 and ASME also. So these things are there. What is in that section? What is in that paper? It's a common paper where company's name, कौन सी कंपनी में बनाया जा रहा है, वेल्डिंग प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन नंबर, स्पेसिफिकेशन नंबर 1, 2, 3, WPS 1, 2, 3 वगैरह वगैरह आप दे सकते हैं. तारीख किस तारीख को मैं आज टेस्ट कर रहा हूँ तो आज के टेस्ट में डालूंगा. रिवीजन है, फर्स्ट रिवीजन, टू रिवीजन, तो वो भी मैं 1, 2, 3 में डाल सकता हूँ. वेल्डिंग प्रोसेस यहाँ पे दिखाया जाएगा. अभी वेल्डिंग प्रोसीजर मतलब आप SMAW आर्क वेल्डिंग कर रहे हैं, JMAW कर रहे हैं, FCAW कर रहे हैं, GTAW कर रहे हैं, रेजिस्टेंस वेल्डिंग कर रहे हैं. व्हाट आर द प्रोसेस, आप जॉब किस प्रोसेस से बना रहे हैं, सो दैट प्रोसेस आई विल शो टू यू हियर. जॉइंट्स, अभी जॉइंट्स किस प्रकार का है. अभी जॉइंट डिजाइन में 402, जैसे मैंने QW 402 ऑलरेडी आई हैव डिस्कस विद यू, 403 ऑलरेडी आई हैव डिस्कस टू जॉइंट, एंड देन पिलर मटेरियल एंड बेस मटेरियल, ऑल दोस थिंग्स ऑलरेडी वी आर कवर्स. द 402 जॉइंट डिजाइन क्या है. अभी जॉइंट का डिजाइन जो भी रहेगा, तुमने जो जॉइंट लिया है, गुरु जॉइंट है या फिलेट जॉइंट है वगैरह वगैरह. अभी यहाँ पे रूट स्पेसिंग 2 mm का रूट रखा, 3 mm का रूट रखा हुआ आप यहाँ पे लिखोगे. बैकिंग, बैकिंग इसका मतलब है पीछे वेल्डिंग में गुरु जॉइंट है तो पीछे से आप प्लेट लगा रहे या नहीं लगा रहे, दैट इज कॉल्ड एज अ बैकिंग. यस और नो में आपको उत्तर देना है. बैकिंग मटेरियल अगर वो फ्यूजेबल है या नॉन फ्यूजेबल है, रेफर बोथ द बैकिंग एंड रिटेनर्स, मतलब आपको बाद में निकाला जा सकता है या उसमें फिलर करके भरा जा सकता है. मेटल, किस प्रकार का मेटल है, फेरस है, नॉन फेरस है, नॉन फ्यूजिंग मटेरियल है, उस टाइप ऑफ मटेरियल यू आर यूजिंग, नॉन मेटेलिक है, अदर है, किसके लिए पॉइंट दिया है, बैकिंग मटेरियल के लिए. सो द WPS पेपर इज वेरी इंपॉर्टेंट पेपर फॉर द क्वालिटी पॉइंट ऑफ व्यू, फॉर द क्वालिफिकेशन पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि कंपनी में जब भी इंस्पेक्टर वेल्डिंग जॉब चेक करने को जाता है किसी फैक्ट्री में, तो और कुछ नहीं मांगता है वो, मुझे उसका WPS दे दो जो आप जॉब बना रहे, क्योंकि वो WPS पेपर इज अ डॉक्यूमेंट्री पार्ट कि हमने जॉब शुरुआत से लेके लास्ट तक कैसे बनाया वो सारा इसमें आपको मिल जाएगा. स्केचेस, प्रोडक्शन ड्राइंग, वेल सिंबल्स एंड रिटन डिस्क्रिप्शन शुड शो द जनरल अरेंजमेंट ऑफ द पार्ट्स टू बी वेल्डेड वेयर द डिटेल्स ऑफ द ग्रूव वेल्ड इज द जॉइंट्स. इन दिस पेपर नाउ दे आर जस्ट शोइंग टू यू द थिंग्स कि आपको कैसे इसमें बनाना है. ओके, सो एक तो थोड़ा सा कॉमन पेपर आपको आ गया. अभी इसके आगे ये मैंने खाली क्या बताया, जॉइंट, इसके आगे आपका फिलर मेटल का पार्ट रहेगा, इसके आगे आपका प्रोसेस का पार्ट रहेगा, किस तरीके से आपने प्रोसेस कंप्लीट किया है, किस प्रकार से आपने कूपन सेट किया हुआ है, आपको कूपन सेट करने के बाद आपको वेल्डिंग किस प्रकार से आपने कंप्लीट करवा ली, तो ये सब चीजें आपको जब दी जाएगी तो उसको पॉइंट टू पॉइंट हमें नोट करना पड़ता है, और नोट करने के बाद हमें वो मिलता है कि एग्जैक्टली जॉब कैसा इसका बनने वाला है. अभी जब भी हम मैकेनिकल टेस्ट को जॉब बनाने के बाद बेचते हैं तो ये पार्ट जैसे हमने देखा कि 9 mm थिकनेस, 10 mm थिकनेस, 19 mm थिकनेस पे किस प्रकार की टेस्ट ली जाएगी. अभी ट्रांसवर बेंड टेस्ट या ट्रांसवर टेंसाइल टेस्ट, रूट बेंड टेस्ट, फेस बेंड टेस्ट, साइड बेंड टेस्ट, अभी ये सारी टेस्ट जॉब के एप्लीकेशन पे डिपेंड रहती है कि जॉब मैं जो बनाया है वो कहाँ पे यूज होने वाला है और कंपनी ने क्या क्या रिकमेंडेशन भेजे हुए है, उस तरीके से उसको हमें जॉब को टेस्ट में कंडक्ट करना पड़ता है. ओके, नाउ वन अनदर पेपर आई विल शो टू यू द PQR प्रोसीजर क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड. अभी हम जो प्रोसीजर किस तरीके से कंप्लीट कर रहे हैं वो पेपर जो रहेगा वो प्रोसीजर क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड. ऊपर का टॉपिक ऑलरेडी आई डिस्कस विद यू. यहाँ पे टी जॉइन, लैप जॉइन, कॉर्नर जॉइन जो भी रहेगा जॉइन आप दिखा दोगे. अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे बेस मटेरियल के हिसाब से आगे आप जाओगे तो यहाँ पे मटेरियल स्पेसिफिकेशन. अभी मटेरियल स्पेसिफिकेशन में आपको पूरा इसमें डिटेल्स बताना है
कि मटेरियल किस प्रकार का है, ISI मटेरियल साइंस, ASTM मटेरियल साइंस स्टैंडर्ड्स। मटेरियल आपको जब भी हम पीसी ले लेते हैं, टेस्टर सर्टिफिकेट फ्रॉम द वेंडर, दोज आर सप्लाइंग द ऑल द रॉ मटेरियल्स इन अवर ऑर्गेनाइजेशन और अवर इंस्टीट्यूट। एमएस का फ्लैट है, एमएस का राउंड बार है, तो उसका कंपनी की तरफ से एक टेस्टर सर्टिफिकेट आता है, उसमें सारी चीजें बताई रहती है कि व्हाट टाइप ऑफ मटेरियल्स आर देयर। सो आई विल यूज दैट पेपर हियर फॉर द रेफरेंस, व्हिच टाइप ऑफ मटेरियल इज आई वांट टू राइट। ओके, अभी यहाँ पे पी नंबर, ऑलरेडी पी नंबर मैंने बताया, ग्रुप नंबर, टू पी नंबर, ग्रुप नंबर किस किस प्रकार से हम यूज कर रहे हैं, थिकनेस ऑफ टेस्ट कूपन 10 mm, 15 mm, 18 mm, डायमीटर ऑफ टेस्ट कूपन, डायमीटर कितना है, अगर राउंड वाला जॉब है तो डायमीटर आएगा, प्लेट है तो मैं नॉट एप्लीकेबल लिख दूंगा, मैक्सिमम पास थिकनेस कितनी है वो लिखूंगा मैं, अगर ज्यादा थिकनेस का जॉब मुझे करना है हीट पोस्ट हीट ट्रीटमेंट मैं ले लूंगा, अगर मुझे टेम्परेचर कितना तक लिया था, टाइम कितना दिया था, और कुछ ज्यादा टेम्परेचर दिया है तो मैं वो उसमें आपको बता दूंगा कि ये इसमें इसकी सारी चीजें बहुत जरूरी है कि इसको हमें देखना पड़ेगा। ओके, सो दिस इज द PQR। थोड़ा बहुत चेंजेस डॉक्यूमेंट में मिल जाएगा WPS में और PQR में, लेकिन उसे हमें पढ़ना बहुत जरूरी है कि वेल्डिंग क्वालिफिकेशन में ये चीजें सारी देखी जाती है। Now one point is a grouping of the numbers, S numbers, P, F हमने देखा, S numbers assigns to materials that were the acceptable for course for the pressure piping or by the base metal material that were acceptable for the ASME section. बी ए बी सी डी सब सेक्शन आर देयर, अभी ए बी सी डी सब सेक्शन आर देयर, ईच एंड एवरी सेक्शन विल बी डिस्क्राइब ऑल दोस थिंग्स आर देयर, तो वहां पे एस नंबरिंग में ये मटेरियल है तो ये हमें एक्सेप्टेबल क्राइटेरिया में है क्या, ले सकते हैं क्या, नहीं ले सकते क्या, वगैरह वगैरह, ये सारी ग्रुपिंग वहां पे क्वालिफिकेशन में आ जाती है। ओके, तो थोड़ा सा क्वालिफिकेशन पार्ट में अभी आपने जो देखा लास्ट 5 minutes एंड 10 minutes आवर लेट, आई विल डिस्कस टू यू द ऑल द लेक few points what we are covering this lectures and what are the importance. So yahan pe qualification karna, qualification karwa ke lena, welding qualification, welding standards and welding course, ye bahut bada part hai industries ke liye, because welding or fabrication is very vast sectors, because each and every company are going to making or going to fabricate the number of parts, number of types of materials they are using, sometimes they are using single material, sometimes they are using two materials or three material, so category wise very difficult to conduct the qualification, so that time we want to use the 2-3 codes are there, 2-3 standards we just want to follow are there, generally we know the 2-3 codes, what codes we know, AWS अमेरिकन वेल्डिंग सोसाइटी, अभी मुझे फुल फॉर्म मालूम है करके जरूरी नहीं है, फुल फॉर्म के बाद में बहुत कुछ आता है, पर काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन और नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू आई विल से टू यू, AWS ये BCD ऐसा सेक्शन चालू होता है, अभी AWS ए में क्या बताया गया है, AWS बी में क्या बताया गया, AWS ए 2.1, AWS ए 2.3, AWS बी 0.1, AWS डी 1.1, व्हाट दे आर indicating, what they are say us, because each and every section, each and every standard describing something, standards are there, or we'll take just one example, AWS ये 2.4 ये क्या बताता है कि हमें standard welding symbols बताता है कि 2.4 में हमें, अभी अगर वैसे ही ये 3.0 अगर मैंने ले लिया तो welding definition standard बताता है, AWS 5.1 ले लिया, मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया लेक्चर में
TAWS 5.1 जो है वो क्या है कि वेल्डिंग कार्बन स्टील इलेक्ट्रोड वी आर जस्ट टेकिंग फॉर द SMW प्रोसेस बट द 5.18 AWS A5.18 is also the carbon steel electrode, but using I am the shielding gas there, you know, same arc welding process. So the points are there. We want to go for the study. The what they are just describing is the AWS 5.1, 5.18, or AWS 5.10 guide for the NDA, AWS 5B 2.1 specification for the WPS and PQR, AWS D1.1. Sab bahut jagah pe hum AWS D1.1 padhte. D1.1 is nothing but the हम जो वेल्डिंग कर रहे हैं स्ट्रक्चरल वेल्डिंग कर रहे हैं वो स्टील पे कर रहे हैं तो एवरीवेयर जब पॉकेट खोलते हैं तो ये इलेक्ट्रोड हमें D1.1 पे चलाने यूज करा जाएगा मतलब क्या EMS पे चल जाएगा D1.1 D1.2 फॉर द एल्यूमिनियम D1.4 फॉर द रेनफोर्स वेल्ड हेवी थिकनेस D1.5 फॉर द ब्रिज वेल्डिंग इसके लिए अगर मटेरियल है तो डी से हमें वो सारी चीजें देखनी पड़ेगी तो ये पॉइंट जब हम डिस्क्राइब करते हैं सो ये पॉइंट हमें ईच एंड एवरी सेक्शन वी आर जस्ट गेट द नॉलेज वी आर जस्ट गेट द गाइडलाइंस व्हाट दे आर फॉलोइंग और मेकिंग द स्टैंडर्ड्स अभी जब स्टैंडर्ड्स बनाए जाते हैं तो स्टैंडर्ड कोई इजीली ऐसा ही नहीं बनाते स्टैंडर्ड बनाते समय नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स आर देयर इन दैट कमिटी एंड दे आर मेकिंग वन रूल्स दे आर मेकिंग वन गाइडलाइंस दे आर मेकिंग वन डॉक्यूमेंट्री एंड दैट डॉक्यूमेंट्री इज अ mandatory to follow each and every industry due to the standardization point of view so these standards we want to follow number of standards are there you just go for the AWS D1.4 is the structural welding I already discussed D3 mein D1 dekha maine D3 aapko batata hai underwater welding kya hai D9.1 sheet metal welding patla metal welding karna hai तो वो भी हमें D9 में बताता है सो द डी मीन्स व्हाट AWS का डी सेक्शन आ गया तो इसका मतलब समझ लेना ये वेल्डिंग से रिलेटेड है कौन सा प्रकार का वेल्डिंग किस मटेरियल को हम वेल्डिंग कर रहे हैं अगर सेक्शन हमें ये आ गया तो हमें ये समझना है कि वेल्डिंग सिंबल्स या वेल्डिंग मटेरियल्स या वेल्डिंग टर्म्स से रिलेटेड है अगर बी आ गया तो हमें इसे समझ लेना है कि ये स्पेसिफिकेशन ऑफ मटेरियल दे रहा है क्या टेस्टिंग कर रहा है WPS दे रहा है सेक्शन 2.B 2.1 स्पेसिफिकेशन फॉर द WPS एंड PQR मतलब AWS हमें ये पूरा बता रहा है AWS का डी पार्ट जो हमें बहुत कुछ बताता है D1.6 D16 हमें बताती है रोबोटिक वेल्डिंग कैसा करना है सो नंबर ऑफ थिंग्स आर देयर नंबर ऑफ स्टैंडर्ड्स आर देयर ऑलरेडी आई हैव डिस्कस्ड विद टू यू वैसे ही थोड़े से रूल्स आपको मैं पाइप वेल्डिंग के लिए रहता है API का फुल फॉर्म क्या है अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट आर दैट इंस्टीट्यूट आर स्टैंडर्ड्स गाइडलाइन स्टैंडर्ड रूल्स API फॉलो करो कोई भी पाइपलाइन वेल्डिंग इंडस्ट्रीज करनी है तो उसके पास में API 110 फॉर द वेल्डिंग ऑफ द पाइपलाइंस API 1169 इज द बेसिक इंस्पेक्शन रिक्वायर्ड फॉर द न्यू पाइपलाइन कंस्ट्रक्शन बेसिक इंस्पेक्शन 1169 अभी इंस्पेक्शन करना है किस प्रकार से इंस्पेक्शन करना है पाइपलाइन का एक प्लेन जॉब के इंस्पेक्शन करना बहुत ईजी रहता है पर सर्कुलर जॉब पे इंस्पेक्शन करना काफी कठिन होता है तो वो अगर हमें देखना होगा तो 1169 फॉलो सर या मैम हाँ सर 5 बज गए हैं ओके जस्ट 2 मिनट आई विल कंक्लूड ओके सो तो ये चीजें हमें देखनी होती है सो आई थिंक यू ऑल आर एंजॉयिंग माय लेक्चर्स बिकॉज यू नो दिस इज अ डिफिकल्ट टॉपिक बट द टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके तो आपने ये सब समझ लिया रहेगा so I will say all the participant thanks and those are joined the my lectures and all those things okay bye thank you very much